أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبث الشيطان اللعين الرجيم وكبيله ونفخه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم. تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکار و سلام علیکم طبتم، برکات اور رحمتیں آپ کے اوپر، صلاۃ و سلام نبی کی ذات پر اور دنیا کے عظیم ماں باپ، حضور کے ماں باپ پر. آج کی گفتگو جو ہے وہ 37ویں مرحلے میں داخل ہو گئی. میں تذکرہ کر رہا تھا حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہا کا، تو ان کو چونکہ قلندر کہا جاتا ہے، جو لوگ مجرد زندگی گزار دیتے ہیں اور مکان سامان اور اپنا دھیان کچھ نہیں ہوتا، بس اللہ کی لو میں لگے رہتے ہیں، انہیں عام طور پر قلندر کے لفظ سے یاد کیا جاتا ہے. تو میں نے سوچا کہ ان کے بعد ایک قلندر کی گفتگو آپ سے کر دی جائے. ابھی حال ہی میں ان کا عرس بھی جو ہے وہ گزرا ہے اور ان کے بارے میں بہت سے شکوک و شبہات بھی ہیں، تو آپ اسی کے اندر سے خود ہی حل کرتے جائیے گا. نام ان کا ہے سید عثمان مروندی المعروف لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ. ہماری جیسے عادت ہے کہ ہم سب سے پہلے جو ہے نا وہ نام پہ، پرنونسیشن پہ تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کچھ تھوڑی سی بہتری ہو جائے میرے اندر بھی اور دوسروں میں بھی. سید پہ گفتگو ہم کر چکے ہیں. آپ کا نام عثمان ہے، عثمان، آپ کے والد گرامی نے آپ کا نام عثمان ہی رکھا، اور یہ نام بتاتا ہے کہ آپ کے والد گرامی کو صحابہ کرام سے بہت محبت تھی اور آپ نے اپنے نام کو چینج نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو بھی صحابہ کرام سے بڑی محبت تھی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. آپ کے ساتھ جو ہے وہ مروندی لفظ لگتا ہے، لیکن اکثر میں نے لوگوں کو سنا ہے کہ کچھ مروندی کہتے ہیں. یہ مروندی نہیں ہے، یہ مروندی ہے. ویسے تو بہت سے دلائل ہیں، لیکن بڑی دلیل جو ہے وہ آپ دیکھیے ذرا، یہ دروازہ، اس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے؟ حضرت عثمان مروندی، واو بیچ میں نہیں ہے. یہ اصل میں تین لفظ ہیں، مروندی اور مروندی اور میوندی. یہ میوند بھی شہر ہے، مرند بھی شہر ہے، مروند بھی شہر ہے، لیکن یہ جو مرند ہے جہاں سے آپ تعلق رکھتے ہیں، اور پھر ایک اور بات ہے کہ را کے اوپر شد نہیں، یہ جو شہر کا جو نام ہے یہ صرف مرند ہے، میم را نون ساکن دال ساکن مرند. تو یہ مرند جو ہے یہ صوبہ جو مشرقی آذربائیجان ہے، ملک ایران کے اندر، مشرقی آذربائیجان، ایران، ملک ایران کے اندر، یہ اس کا شہر ہے مرند. اب ایک میوند ہے، یہ بھی شہر کا نام ہے، اور مروند یہ بھی شہر کا نام ہے. یہ دونوں افغانستان میں ہیں، ایران میں نہیں ہیں، اور آپ جہاں سے تعلق رکھتے ہیں وہ ایران میں ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ مروندی ہے، نہ مروندی ہے نہ میوندی ہے. اس کے بعد ہم آپ کے نام کے ساتھ دیکھتے ہیں شہباز، یہ آپ کے نام کا حصہ جو ہے وہ بعد میں بنا. شہباز، شاہ باز، یہ دو ہیں لفظ، ان کا مرکب ہے. شاہ علیحدہ لفظ ہے اور باز علیحدہ لفظ ہے. شاہ کے اندر، شاہ کا معنی جو ہے وہ ڈکشنری کی ہوتا ہے بڑا. میں اس کی مثال دیتا ہوں آپ کو، جیسے شاہ رگ، بڑی وین، شاہ رگ، شاہ توت، بڑا توت، شاہ خرچ، بڑا شاہ خرچ ہے، تو شاہ میں نے بڑا، بڑا خرچ کرنے والا. شاہ کار، اس کا شاہ کار، یعنی بڑا کارنامہ. کارنامے تو ویسے بھی ہیں، اس کے بڑے کام ہیں، لیکن یہ اس کا شاہ کار ہے. اسی طرح شاہ باز، بڑا باز. تو شاہ باز جو آپ کے نام کے ساتھ لگتا ہے، اس کا معنی ہوتا ہے بڑا باز. آپ کی پرواز، روحانی پرواز کی وجہ سے آپ کو یہ شاہ باز کا لقب دیا گیا، لقب آپ کا شاہ باز بنا روحانی پرواز کی وجہ سے. ویسے ایک لفظ اور آپ کے نام کے ساتھ، قلندر. یہ قلندر کیا ہے؟ یہ تو قلندر کسے ایک اصطلاحی مراد ہے اور ایک قلندر کا لفظی معنی ہے. قلندر جو ہے یہ ایک گروہ ہے، گروپ ہے،
एक फिरका है, कोई नाम दे दीजिए, आप जैसे रिसर्च करेंगे आपको वैसे नाम मिल जाएगा। कलंदर कहते किसे हैं? तो कुछ लोगों ने शायरी के अंदर तशरी की, महरुमा व अंजम का मुहासिब है कलंदर, मुहासिब हिसाब करने वाला, मुहासिबा करने वाला। अयाम का मरकब, ये लफ्ज मरकब है, मरकब कहते हैं जिसके ऊपर सवार हो। अयाम का मरकब नहीं राकिब है कलंदर, कि यानी वक्त उसके ऊपर नहीं आता, वो वक्त के ऊपर चढ़ जाता है। ये कलंदर के बारे में कहा गया, अयाम का मरकब नहीं, कि अयाम उसके ऊपर सवार नहीं होते, वक्त उसके ऊपर सवार नहीं होता, वो वक्त के ऊपर सवार, राकिब है यानी सवारी करने वाला, कलंदर उसके ऊपर सवारी करता है। और फिर कहा गया कि कलंदर हर्च गोयत दीदा गोयत, कलंदर जो बात करता है वो देख के करता है। ये कुछ थोड़ी सी तशरीहात हो रही कलंदर के बारे में। एक तारीफ ये की गई कि कलंदर वो फकीर है जो तजरीदो तफरीद में अकमल हो, दोनों आलम से बेनियास, कायनात से कटकर मुस्तगरक फिल इबादात मुजाहिदात और जात हक हो। यह एक तारीफ की गई कि सिर्फ जात में गुम हो और उसे किसी चीज की खबर न तलब। एक नजरिया है कि कलंदर उस वली को टाइटल दिया जाता है जो मुजर्रद जिंदगी गुजारता है, यानी सारी जिंदगी शादी नहीं करता, जैसे लाल शबाज कलंदर है, आपने शादी नहीं की। आपके पीर इब्राहिम कलंदर, उन्होंने शादी नहीं की। उनके पीर या मुरीद जैसे भी है, वो सैयद जमालुद्दीन साउजी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने शादी नहीं की। तो कहते हैं कि जो टाइम जो मुजर्रद जिंदगी गुजार दे उसको कलंदर कहा जाता है। एक नजरिया यह है कि कलंदर औलिया में से अल्लाह की खास जमात है जो खास मकाम पर होती है। एक नजरिया यह है कि औलिया का यह वो ग्रोह है कि जो टाइम की कैद से आजाद होता है, यह भी कहा गया। अब कलंदर का जो लफ्ज है इसका मीनिंग क्या है? तो कहते हैं कि यह असल में टर्किश वर्ड है, तुर्की जुबान का लफ्ज है कलंदर, असल में यह तुर्की जुबान का लफ्ज है। तो माना इसके होते हैं नोमैडिक पर्सन ट्रेडिंग इन एनिमल्स लाइक गोट्स एंड शीप्स। तो बाद में यह लफ्ज उनके लिए इस्तेमाल होने लगा कि जो फिर के तबलीग करते हैं, जिस तरह नोमैडिक पर्सन जो है ना, नोमैडिक पीपल जो होते हैं ना, यहां आज डेरा लगाया, वहां आज डेरा लगाया, फिर कहां, उनकी कोई एक जगह नहीं होती। तो कहते हैं इसी तरह ये कलंदर जो है ये भी एक जगह नहीं रुकता, ये यूं फिर के तबलीग जो है वो करता रहता है। तो बाज ने ये कहा कि कलंदर फारसी जुबान का लफ्ज है, इसका माना होता है रिंद ओबाश, ये फारसी के अंदर तर्जमा की। लेकिन इस तरह सूफिया के अंदर जो दुनिया और माफिया से आजाद हो जाए उसे कहते हैं कलंदर। और तारीख वाले ये कहते हैं कि कलंदरिया फिरका है जिसकी बुनियाद कलंदर यूसुफ ने रखी थी, तो उसका नाम कलंदर यूसुफ था, इसलिए अब जो आदात और सिफात उस जिस ग्रुप में पाई जाएंगी उसको कलंदर कहेंगे। तो कुछ ने अशआर में कलंदर के बारे में ये कहा कि कलंदर मेरे वालिद ग्रामी तालिब हुसैन शाह, पीर तालिब हुसैन शाह रहमतुल्लाह अलैह, उनसे सुना था मैंने, हालात के कदमों पर कलंदर नहीं गिरता, टूटे भी सितारा तो जमीन पर नहीं गिरता, सुनते हैं सभी दरिया गिरते हैं समंदर में, पर किसी दरिया में समंदर नहीं गिरता। यानी सारे कलंदर के आगे झुक जाएंगे, कलंदर किसी और के आगे नहीं झुकेगा, जिस तरह आसमान से टूटा हुआ सितारा जमीन पर नहीं गिरता आगे। खैर ये एक शायर का अपना तखयल है, लेकिन समझाना वो यही चाहता है कि कलंदर किसी के आगे झुकता नहीं है, वो अपनी ही सल्तनत में रहता है और खुद ही बादशाह होता है। अब आ जाइए, इनके साथ एक लफ्ज लगता है लाल। बोलने में तो कोई फर्क नहीं है, हम अक्सर बोल देते हैं लाल लाल, लेकिन लिखने में फर्क आएगा। लिखने में क्या फर्क है? एक होता है लाल, लाम आइन लाम, इसे लाल कहते हैं, और एक होता है लाल, लाम अलीफ लाम। तो जब बोलेंगे तो अक्सर हम एक सा बोध चलते हैं, लेकिन जब लिखेंगे तो लिखने में फर्क हो जाए। अब सवाल यह है कि शाहबाज कलंदर जो है ये लाल है या लाल है? तो दोनों हैं, और दोनों वैसे ज्यादातर लिखा लाल भी और लाल दोनों जाता है। लाल कहते हैं मोती को। ये जो मोती है ये असल में एक बड़ी सख्त चीज है, पैदा बड़ी नरम शय में होती है, शल है के अंदर टिश्यूज होते हैं, नाजुक से टिश्यूज, उन टिश्यूज के अंदर ये हार्ड चीज रब पैदा कर देता है। इसका फार्मूला साइंस में अगर आप जाएंगे तो इसका फार्मूला जो है वो CaCO3 है, यानी कैल्शियम और कार्बोनेट जो है, अल्लाह इसकी मकदार जरा ज्यादा होती है, कैल्शियम एंड कार्बोनेट। ये आप देखिए कि रब किस तरह जमा करके इसको, इसे मोती कहते हैं हमारी जुबान के। तो ये जो है ये लाल है, लाल। और वाकई ही हजरत उस्मान मरंदी रहमतुल्लाह अलैह सूफिया कराम में कराम के अंदर लाल है, मोती। लेकिन बाज ने कहा कि ये लाल है, लाम अलिफ लाम। तो जब लाल होगा तो लाल का माना जो है फारसी जुबान में लफ्ज
इसका माना सुर्ख होता है। वैसे फारसी में लाल और लाल दोनों मोती के माना में इस्तेमाल होते रहते हैं, लेकिन उर्दू के अंदर जब हमें लाल रेड कहना हो तो फिर लाल कहते हैं, और जब मोती कहना हो तो लाल कहते हैं। तो रेड के लिए लफ्ज लाल, लाम अलीफ लाम। लेकिन सवाल यह है कि हजरत उस्मान मरंदी रहमतुल्लाह अलैह को लाल क्यों कहा जाता है? तो बाद ने कहा जो लाल जो कहते हैं वो तो बात समझ में आ गई, तो जो लाल कहते हैं वो क्यों कहते हैं? तो कहते हैं कि इनको लाल इसलिए कहा जाता है कि ये सुर्ख रंग के कपड़े पहनते थे। तो अगर ये सुर्ख रंग के कपड़े पहनते थे तो इस पर फिर एतराज आएगा इस्लाम शरीयत की जानिब से। तो मैं आपको एक जवाब दे दूं जो मेरी तहकीक है। अब देखिए औलिया कराम के बारे में जो कुछ लिखा गया वो अकीदतमंदों ने लिखा, जिसका जो मन चाहा उसने लिख दिया, जो उसकी समझ में आया, जो उसने सुना, ना उसने रिसर्च की ना तहकीक की, जो सुना जो उसके मन में आया उसने लिख दिया औलिया कराम के बारे में। तो जैसी जांच पड़ताल मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे है, उनकी अहादीसों पर है, वैसी जांच पड़ताल इनके बारे में नहीं है। यही वजह है कि करामतें एक दूसरे के साथ मिलती हैं, बंदों की मुलाकात एक दूसरे के साथ होती रहती है, लेकिन जो है वो मालूम नहीं पड़ता। तो आप जो सुर्ख कपड़े पहनते हैं, मेरी रिसर्च यह है कि यह सिर्फ उस वक्त आपके ऊपर सुर्ख चादर दी जाती थी जब आप जज्ब की कैफियत में होते थे। यह मेरी तहकीक है। आपने खुद का तारुफ जो है वो मलामती फिरके में करवाया, जैसे आपकी बहुत बड़ी मशहूर गजल है उसके अंदर आप फरमाते हैं मनम उस्मान मरंदी कि यार ख्वाजा मंसूरम। अब इसमें देखिए आप अपना तारुफ उस्मान नाम बता रहे हैं, तो कितना प्यार है आपको सहाबा कराम से। इसलिए जितने भी उनके चाहने वाले हैं उनको चाहिए कि हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला की इज्जत करें। मनम उस्मान मरंदी के यार ख्वाजा मंसूरम मलामत मी कुनम खलके व मन बरदार मी रख सा। मेरा नाम उस्मान है, मरंदी है, और ख्वाजा मंसूर जो है वो मेरे दोस्त हैं। मलामत मी कुनम खलके, मखलूक जो है वो मुझे मेरी मलामत करती है मुझ पर, वह मन बरदार मी रख सा, मैं ये बोझ उठाए रक्स करता रहता। तारीख़ पैदाइश, पैदाइश के अंदर वही जो मसला है शुरू में चलता है वही चल रहा है इसके अंदर भी। तारीख़ पैदाइश जो है वो मैंने काफ़ी सारी पढ़ने के बाद जिस पे ज़्यादा रिसर्च तहकीक और लोग जमा हुए, जमहूर जो हैं वो 1178 ईस्वी है, जिसका अभी 2013 जा रहा है और 573 हिजरी बनता है। आप 1178 में उज़्बक कबीला जो ख़ानदान इमाम जाफर सादिक से था उसमें आप पैदा हुए। आपका जो कबीला था ना ये उज़्बक कबीला था। अब आप कहेंगे जी उज़्बक में सैयद कहाँ से आ गए, तो फिर बंगालियों में कहाँ से आ गए, उर्दू और पंजाबी में कहाँ से आ गए? तो ये होता कि किसी ने शादी की इमाम जाफर सादिक की औलाद में से किसी ने शादी की उज़्बक के अंदर, तो वो जो है आगे नस्ल जो है वो चलती रही। और विसाल जो है वो आपका ये 1274 में है। तो गोया के हज़रत उस्मान मरंदी रहमतुल्लाह अलैह अलमरूफ लाल शबाज़ कलंदर 97 साल जो है वो ज़मीन के ऊपर चिए। आपके वालिद का नाम सैयद कबीरुद्दीन जाफरी रहमतुल्लाह अलैह। आपके अबाओ अजदाद पहले इराक़ में आए, इराक़ से मशहद में आए, मशहद से मरंद आए, यह बात याद रखिए। तो कबीरुद्दीन जो हैं सैयद कबीरुद्दीन ये मरंद में रहते थे, बड़े जाहिद और आबिद, हर वक्त इबादत में मसरूफ रहते। एक मरतबा ख्वाब देखते हैं, ख्वाब क्या है कि आबशारें, खूबसूरत रख, परिंदे चहचहा रहे हैं, बड़ा अच्छा खूबसूरत बाग है, और एक बच्चा नमूदार हुआ, और वो बच्चा कहता है कि मुझे यहां से निकालो। आप सुबह उठे नमाज पढ़ने चले गए, अगर ऐसे ही ख्वाब आता है। दूसरे दिन फिर वही ख्वाब आया, खूबसूरत परिंदों की आवाजें, आबशार है, नहर बह रही है, बाग है, सब्जा है, हरियाली, तो बच्चा एकदम नमूनादार होता है, मुझे यहां से निकालो। तो आप फरमाते हैं क्या यहां से जन्नत से बाहर आना कोई अफसल है, तुम यहां जन्नत में रह रहे हो? तो बच्चे ने जवाब दिया हां। बाजू का दुनिया में जाहिर होना जो है यह भी अच्छा होता है। अच्छा, आंख खुली, नमाज पढ़ने के लिए गए, बड़े दूसरे दिन भी सेम ख्वाब जब आए ना तो आदमी जरा थोड़ा सा सोचने लग जाता है। एक बुजुर्ग जब सब मस्जिद से चले गए तो वह बुजुर्ग उठे और करीब आए इनके, सैयद कबीरुद्दीन रहमतुल्लाह के, आके कहने लगे लड़के कुछ परेशान हो तुम? कहा हुजूर ख्वाब आया है उसके लिए परेशान हो। कहा क्या ख्वाब है? कहा एक बच्चा है, दो दिन से जाहिर होता है ऐसे बाग से, कहता है कि मुझे यहां से निकालो। तो मैं उसे कहता हूं क्या जन्नत से बाहर निकलना अफजल है? तो आज रात जो ख्वाब आया तो वो कहता हां
दुनिया में जाहिर होना भी अच्छा है। तो वो बाबा पूछते हैं, सैयद तेरी शादी होगी? कहा हुजूर नहीं। फरमाने लगे जाओ, वो बच्चा यही कह रहा है, वो तेरा बेटा है, तो इसका ये इशारा है कि तुम फौरन शादी करो। आपने फरमाया अच्छा, जो अल्लाह ताला करम फरमाए। तो आप मरंद शहर में रहते थे, तो वहां का हाकिम जो है सुल्तान शाह, उसको ख्वाब आया कि तुम अपनी बेटी की शादी जो है वो सैयद कबीरुद्दीन से कर दो। तो आपका खानदान तो मरंद में पहले ही मशहूर था, इमाम जाफर सादिक की औलाद से है। तो सुल्तान शाह ने अपनी बेटी की शादी सैयद कबीरुद्दीन से कर दी। जब शादी हुई तो इनके यहां जो बेटा पैदा हुआ वो दुनिया में लाल शाहबाज कलंदर के नाम से मशहूर हुआ। आपने अपने बेटे का नाम उस्मान रखा। ये नाम रखना ये बतलाता है कि जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की औलाद होने के बावजूद आपको हजरत उस्मान गनी रहमत रदी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत है। आदमी दुश्मनों के नामों पे अपने बच्चों के नाम नहीं रखते, दोस्तों के नामों पे नाम रखे जाते। इब्तदाई तलीम वालिद गरामी जाहिद आबिद आले रसूल और माँ सुल्तान शाह की बेटी, तो क्या तलीम की कमी होगी? अदब आदाब तो मुरवजा उलूम तो घर में ही सीख लिए, कुरान मजीद जो है वो हिफ्ज कर लिया। मरंद के जितने भी मदारिस थे आपने वहां इलम हासिल किया। 18 साल के हुए तो आपके वालिद गरामी सैयद कबीरुद्दीन का इंतकाल हो गया, और जब आप 20 साल के हुए तो आपकी वालिदा मोहतरमा का इंतकाल हो गया। तो ये दो ही तो जंजीरें थी, ये दो ही तो कशिश मंबा थे कि जिनकी वजह से ये मरंद में रह रहे थे। जब दोनों का विसाल हो गया तो लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने मरंद को छोड़ दिया। मरंद छोड़कर आप बगदाद जो है वो तशरीफ ले गए। आपने जितना सीख सकते, आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि एक आम नॉर्मली अमीर आदमी जो है वो अपने बच्चे को कितना सिखाता है। तो ये तो सुल्तान शाह के नवासे और आले रसूल के बेटे, तो जो चीजें जिधर से आती हैं वो सब की सब सीख ली। कोई ऐसी चीज कम ही होगी कि जो आपको सीखना है अभी, लेकिन फिर भी तलब है कि मैं ज्यादा सीखूं। तो जब तक वालिद ग्रामी और वालिदा माजदा रही तब तक आप मरंद में रहे। जब वो दुनिया से रुखसत हो गए तो 20 साल के आप हुए तो आपने मरंद को छोड़ दिया, आप बगदाद रवाना हुए। वहां जाकर फिर आपने इलम हासिल किया, अरबी फारसी कुरान हदीस, खास तौर पर सर्फ और नाव अबूर हासिल आपको। क्यों? और इल्म लिसानियत जुबान के, तो अंग्रेजों ने भी ये लिखा है कि आप लिसानियात के माहिर थे और सर्फ नाव ग्रामर के भी आप माहिर थे। इसके अलावा भी बाकी आपने जुबानें सीखी, तुर्की भी आपको आती थी, पर्शियन आपको आती थी, अरबी आपको आती थी, सिंधी जुबान भी आपने आकर सीख ली, संस्कृत भी आपने आके सीखी, ये काफी सारी जुबानें जो हैं वो आपको आती थी। बगदाद में रहकर आपने बाकी इलम हासिल किया, उसके बाद आप तसव्वुफ में जाने लगे। इमाम मूसा काज़िम रहमतुल्लाह अलैह की के रोजे के ऊपर आप दुआ पढ़ रहे हैं, फातिहा पढ़ रहे हैं। ये इमाम मूसा काज़िम रहमतुल्लाह का मिजार मालूम है, क्या काज़मिया, उस शहर का नाम ही काज़मिया पड़ गया है। वहां आपकी मुलाकात जो है, ये बगदाद इराक के अंदर है, काज़मिया काज़मिया शहर, वहां आपकी मुलाकात जो है वो बाबा इब्राहिम कलंदर मुजर्रद करबलाई रहमतुल्लाह अलैह के साथ हुई। आप जब वहां इमाम मूसा काज़िम रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पर फातिहा पढ़ रहे हैं तो बाबा खुद आए और करीब आकर कहते हैं, तुम सैयद हो? आपने फरमाया, मुस्कुरा पड़े। तो बाबा खुद ही कहते हैं सैयद, तुझसे मुलाकात के लिए मुझे बड़ा इंतजार करना पड़ा है, फातिहा पढ़ और जल्दी मेरे साथ चल, बहुत वक्त कम है और तुझे सारी चीजें सौंपनी है। अब जब आप आदमी जब किसी से मिलता है ना, तो कुछ बातें ऐसी होती हैं कि जो उसमें कशिश पैदा कर देती हैं, वो आदमी का दिल उसकी जानिब खींचा चला जाता है और उसे महसूस होता है कि ये कोई चीज है, वो आदमी का दिल बताता है। अब एक आदमी खुद आके कह रहा है कि सैयद तेरा मैं इंतजार कर रहा हूं, तो वो हैरान हो गए कि मेरा नाम ये कैसे जानते हैं। ये थे बाबा इब्राहिम मुजर्रद करबलाई रहमतुल्लाह अलैह। ये ज्यादातर इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के मजार पर ही रहते थे, और इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु से इनको इनका इतना शिद्दत से इन्हें प्यार था, इतना शदीद प्यार था कि बाज़ुकात इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के रोजा अनवर से इनकी बातों के जवाब आते थे, इसलिए इनको करबलाई कहा जाता है। और इन्हीं यही इब्राहिम है, ये बाबा इब्राहिम मुजर्रद करबलाई जो है ये इनका करबला के अंदर मजार है। तो कहने लगे, सैयद जल्दी चल, टाइम बड़ा कम है और तुम्हें मैंने सारी जो अमानतें हैं वो तुम्हें सौंपना है। तो वहां से फिर इमाम मूसा काज़िम रहमतुल्लाह अलैह के मजार से बाबा इब्राहिम मुजर्रद के साथ लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह रवाना हुए, करबला में पहुंचे इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के मजार के करीब। वहीं बाबा मुजर्रद कलंदर करबलाई की वहीं इनका खैमा झोंपड़ी जो भी था वहीं था। आप पहुंचे वहां और बीमार हो चुके, आखिरी लम्हात हैं, शायद इनको बुलाने के लिए वहां भेजा गया था। आप फरमा लगे, आओ बेटा। बात किया, बात करने के बाद चंद रोज रख के बातनी जो चीजें थी वो दी, देने के बाद कहने लगे ये खिरका है, खिरका आता फरमा दिया।
وہ جبہ دیا جاتا ہے جب خلافت دیتے ہیں, اور یہ مولا علی شیر خدا کے پاس جبے تھے اور یہ جبے جو ہیں وہ اپنے خلافا کو دیتے تھے, پھر آگے ان کے جو خلافا تھے انہوں نے وہ آگے یہ جبے جو ہیں وہ تقسیم کرتے رہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک ہی جبہ تھا, یہ بات یاد رکھیے. ایک مولوی کے پاس کتنے جبے ہوتے ہیں, ایک پیر کے پاس کتنے جبے ہوتے ہیں, تو وہ سارے جو ہیں وہ خرقے عطا کرتا ہے. اس کے یہ ذہن میں مت رکھیے گا وہ ان کے پاس خرقہ تھا تو ان کے پاس کہاں سے آ گیا, ان کے پاس خرقہ تھا تو ان کے پاس کہاں سے آ گیا. تو بھائی ان کے ماننے والوں کا پہنا ہوا خرقہ بھی گویا کہ وہی برکت رکھتا ہے. تو یہ خرقہ عطا فرمایا, وہ اس قلندری سلسلے کے اندر چلا آ رہا. اس کے بعد آپ نے گلوبند دیا, وہ پتھر ہے. یہ گلوبند کیا ہے؟ آج بھی اگر آپ جائیں لال شہباز قلندر پہ آپ وہ گلوبند نظر آئے گا. اس کا اب نام گلوبند پڑ گیا, یعنی نیکلس. پہلے یہ نہیں تھا. کیا تھا اس گلوبند میں, ہے کیا, اس کی ہسٹری کیا ہے؟ تو اصل میں بابا ابراہیم مجرد رحمۃ اللہ علیہ نے لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ کو حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پتھر عطا فرمایا. یہ گلوبند کے اندر تین پتھر ہیں. وہ امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کے پاس دو پتھر تھے جو بابا مجرد تک پہنچے یا ان کے خاندان سے یہاں تک پہنچے, کچھ بھی ہو, لیکن لال شہباز قلندر کے پاس وہ تین تھے. پہلا یہ پتھر تھا, جب یزیدیوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا تو زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علیہ السلام کو قیدی بنا کر لے جانے لگے, تو انہوں نے ایک پتھر کو گھڑ کے ان کے گلے میں ڈال دیا اور ہاتھ باندھ دیے. پتھر جب گلے میں ہوتا ہے تو آدمی کا منہ جو ہے وہ نیچے رہتا ہے, ویسے تو لکڑی بھی ڈالتے ہیں لیکن لکڑی سے ذرا اوپر رہتا ہے, پتھر سے جھکا رہتا ہے. تو وہ پتھر حضرت زین العابدین کے گلے میں ڈال دیا, اور جب وہ آزاد ہوئے تو وہ پتھر حضرت زین العابدین نے واپس نہیں کیا, وہ ساتھ لے گئے. تو یہ جو توق بنا کر ڈالا گیا تھا سزا کے طور پر, یہ تھا یہ پتھر. یہ پتھر یا تو ان کی نسل سے چلتا آ رہا تھا تو ان کے پاس تھا, یا بابا مجرد کے پاس تھا, بابا ابراہیم کے پاس, تو انہوں نے ان کو عطا کیا. ایک یہ پتھر تھا. دوسرا پتھر تھا کالے رنگ کا, بلیک, جو آج سارے مل کر آج موجود ہیں گلوبند کے اندر. دوسرا پتھر تھا بلیک کلر کا, یہ بھی حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھا. جب یزیدیوں نے حملہ کیا تھا خانہ کعبہ کے اوپر تو اس کی دیوار کے پتھر ٹوٹے تھے, تو کالے رنگ کا پتھر جو ہے وہ حضرت زین العابدین نے ایک محفوظ کر لیا تھا برکت کے لیے, تو وہ پتھر آپ کی نسل میں چلتا آیا. تو وہ پتھر بھی حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ کے پاس تھا. دو پتھر ہو گئے. باقی کچھ پتھر آپ کے پاس اپنے تھے جو قلندری سلسلہ میں بھی ہوتے ہیں. قلندر گلے میں پتھر رکھتے ہیں یا تو وہ قلندر کی رسم کو پورا کرنے کے لیے, اور بڑی ریزن یہ ہوتی ہے کہ قلندری فرقہ کے اندر وہ پتھر گلے میں ڈالا جاتا ہے تاکہ نظر جو ہے وہ جھکی رہے, نظر جھکی رہے. اور کہتے یہ ہیں قلندری سلسلہ کے اندر کہ یہ پتھر جو ہے جسم پہ, روح پہ, توجہ دیجیے گا, جسم پہ, روح پہ, خودی پہ, تکبر پہ, ان پتھروں کے ساتھ کنٹرول کیا جاتا ہے. یہ اس فرقے کے اندر ایک رسم ہے. تو یہ تین پتھر جو ہیں, کالا پتھر وہ بھی حضرت زین العابدین کا لیکن خانہ کعبہ کا, دوسرا پتھر جو حضرت زین العابدین کے گلے میں ڈالا گیا تھا وہ, اور تیسرے کچھ آپ کے پتھر, یہ بعد میں تینوں پتھر ملا کر کیا کیا کہ ان کو چاندی کے ایک کور کے اندر رکھ دیا گیا. ذرا دیکھیے. تو اب کیا ہے کہ اب یہ گلوبند لٹکا ہوا ہے. ایک دفعہ کسی پٹھان نے کوشش کی تھی اس کو توڑنے کی تو تب ان کو سمیٹ کے اندر بند کر دیا. اب یہ ہے کہ اوپر سے پانی ڈالتے ہیں, نیچے سے وہ پانی جو ہے وہ یا تو یوں لے لیا جاتا ہے یا باٹل میں ڈال لیا جاتا ہے. میں جب گیا تھا تو مجھے بھی پانی پینا جو ہے وہاں سے نصیب ہوا. تو اسے شفا کا پتھر بھی کہتے ہیں کیونکہ اس کے اندر خانہ کعبہ کا پتھر بھی ہے, حضرت زین العابدین کے جو گلے میں ڈالا گیا وہ پتھر بھی ہے, اور اب بابا لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے جو پتھر ہیں وہ بھی پتھر ہیں. تو یہ ہے گلوبند. تو یہ بھی آپ نے ان کو عطا کیا. اب کوئی بھی اس میں سے پتھر دیا ہو, لیکن اب کی جو صورتحال ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی کہ تین قسم کے پتھر آپ کے پاس تھے. بابا ابراہیم جب ساری چیزیں دے چکے جو ان کے پاس تھے تو آپ نے فرمایا, بیٹے اجل کا فرشتہ جو ہے وہ پہنچ گیا ہے, دروازے تک اندر بس داخل ہونے والا ہے, دروازے تک تقریبا پہنچ چکا ہے. تو اب بیٹے میری آخری وصیت یہ ہے کہ ان چیزوں کو سنبھال کے رکھنا. ہم نے بھی زندگی مجرد گزاری ہے, قلندری سلسلے کے اندر زندگی یہی ہوتی ہے. میرا مرید یا پیر, اب اس میں اختلاف ہے, پیر ہو سکتے ہیں اگر ان کے پاس بھیج رہے ہیں, مرید بھی ہو سکتے ہیں. تو میرے پیر نے بھی ایسے ہی زندگی گزاری. تو قلندروں کے اندر مجرد زندگی جو ہے وہ گزاری جاتی ہے. اب میں دنیا سے جا رہا ہوں, میری تجہیز و تکفین کے بعد تم سید جمال الدین سعودی تم ان کے پاس چلے جانا, وہ تمہاری تکمیل کریں گے. تو لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے پیر کی خود تجہیز و تکفین کی, وہیں کربلا کے احاطے کے اندر ہی آپ کو دفنایا. اس کے بعد پھر آپ وہاں سے روانہ ہوئے. تو سید جمال الدین سعودی مجرد قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی تلاش میں نکلے. یہ کون ہے میں ذرا ہسٹری ان کی بتاتا جاؤں. یہ بہت بڑے علامہ تھے, بہت بڑے مفتی,
चलती फिरती लाइब्रेरी, मिस्र के उलामा, कोई मसला उनको फंस जाता, मुश्किल पेश आती तो उनसे पूछ लेते, जहां कहीं रस्ते में मिलते, खड़ी चलती फिरती लाइब्रेरी, खड़े खड़े बिना किताब देखे बता दिया करते थे। लेकिन एक दिन न जाने क्या हुआ कि आपने तमाम चीजें छोड़ दी, किताबें छोड़ दी, मदरसा छोड़ दिया, कब्रस्तान में जाके डेरा लगा लिया, कब्रस्तान में बैठ के और यूं टिकटिकी लगा के देख रहे हैं, आंख झपकते नहीं, आंख बंद नहीं हो रही, मुंह खुल नहीं रहा, आंखें खुली हैं मुंह बंद है, एक अजीब कैफियत आ रही। उलामा आए आपके पास, आते रहे, बैठे रहे, लेकिन आपने ध्यान जो है वो किसी की तरफ ना दें, तो लोगों ने फिर बहुत बहुत एतराजात किए, बड़े इल्जाम लगाए, बड़ी चीजें की, लेकिन आपने जो है वो ध्यान नहीं दिया, आखिरकार वहां से आप रवाना हो गए। तो ये सैयद जमालुद्दीन साउजी फिर वहां से मुंतकिल हो गए, दिमयात चले गए। इसके बहुत सारे प्रोनाउंसिएशन हैं, लेकिन सबसे जो आसान है वो मैं आपको बता रहा हूं, दिमयात। ये दिमयात जो है ये शहर है, काहिरा से 200 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ है, ये दरियाए नील के किनारे पर है, बहुत मशहूर बंदरगाह है। दिमयात का फर्नीचर पूरी दुनिया में मशहूर है, तो अब तो बंदरगाह भी बड़ी मशहूर हो गई है जब से वो नहर निकाल दी है बीच के अंदर। तो यहां एक और मशहूर चीज ये है, हजरत अमर बिन अल आस रदी अल्लाह तआला अन्हु की मस्जिद है, यहां पहुंचे लाल शबाज कलंदर। तो सैयद जमालुद्दीन साउजी जो बाद में शाहजी हो गए, साउजी रहमतुल्लाह अलैह, मुफ्ती मिस्र, अल्लामा, मुजर्रद कलंदर, इनके पास रहकर आपने काफी वक्त जो है वो गुजारा। फिर आपने इनको इजाजत दी, कहा अब आप चले जाइए, आपकी तकमील हो चुकी है। वहां से आप रवाना हुए मिस्र से, अब आप चलते हैं। तो मिस्र से जब आप चले तो सबसे पहले आप हज करने के लिए रवाना हुए, मक्का मुकरमा, मदीना मुनवरा, अब वहां पहुंचे। ये बड़ा जरूरी होता है, सियाहत की इब्तदा वहीं से हो तो बड़ा बेहतर होता है। आप वहां से मक्का मुकरमा रवाना हुए, हज किया, वहां से लोगों से मिले, फैज लिया, उसके बाद बगदाद में आए, फिर वापस हज करने के बाद बगदाद में, बगदाद में आपने मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु के दरबार पे हाजिरी दी। उसके बाद 72 किलोमीटर दूर करबला मौला में फिर आए वापस, इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की, इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर हाजिरी दी, हजरत अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर हाजिरी दी। फातिहा पढ़ते जाते, अपने हिस्से का फैज लेते जाते, अब वहां बगदाद से आप चल पड़े। तो जो राउट था उस दौर में, और भी जगह आप फिरते रहे, मुल्तान, मकरान, ये कोस्ट जो है समंद किनारे किनारे, मकरान तक आप पहले पहुंचे। मकरान में आपने कयाम किया, यहां आपने पंज गोर, बलोची जुबान में पंज गोर की वादी में आपने कयाम फरमाया। यह जिला मकरान की तीन तहसीलों में से एक तहसील है, बलोचिस्तान, सुबह बलोचिस्तान का जिला मकरान, मकरान की आगे तीन तहसीलें, तीन तहसीलों में से पंज गोर एक तहसील है, वहां आपने कयाम फरमाया, कुछ देर रुके। उसके बाद फिर आगे बढ़े बलोचिस्तान में, वो जगह दश्ते शाहबाज के नाम से मशहूर है, कहते हैं कि वहां भी आपने कयाम किया और बहुत से बलोची जो है आपके फॉलोअर हुए और आपने उनको तबलीग की। उसके बाद मंगो पीर के अंदर भी आ पाए, जिसे मंगू पीर बोलते हैं, मंगो पीर के अंदर भी आ पाए, वहां पहाड़ी है, पहाड़ी के ऊपर आपने चिल्ला काटा है। और ये जो नीचे पीर साहब हैं, मंगो पीर जो हैं, ये असल में कहते हैं कि बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हैं, गॉड नोज बेटर, इसमें भी बहुत सी स्टोरीज हैं। सैयद हाजी शेख हसन सुल्तान बताया जाता है इनका नाम। तो कहते हैं कि वो जो चश्मा पैदा हुआ था, फाउंटेन जो नीचे से निकला है, वो लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की करामत है। आप ऊपर चिल्ला पे बैठे थे, नीचे अल्लाह ताला ने आपके लिए पानी। खैर, उसके बाद फिर कहते हैं कि आप मुल्तान आए। मुल्तान में जब आए तो मुल्तान उस दिन, उस दौर में हिंद सिंध का जो है वो बगदाद कहलवाता था, यहां के लोग भी और यहां के हुक्मरान भी इल्म के और साहिब इल्म के कदरदान होते थे। बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह तब आपका तूती बोलता था, मरकज था यह। तो जिस वक्त लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह मुल्तान में तशरीफ लाए हैं, तो तब नासिरुद्दीन कब्बाचा की हुकूमत थी, उसका दौरे हुकूमत 1203 ईस्वी से लेकर 1228 ईस्वी तक है। यहां आपकी मुलाकात हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह से हुई। अक्सर लोग कहते हैं कि बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह के ये मुरीद है लाल शहबाज कलंदर, यही वजह है कि सोहरावर्दी जो है उन तमाम का यह दावा है कि लाल शहबाज कलंदर सोहरावर्दी हैं। लेकिन तहकीक करें और हकीकत यही है कि बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह से आपकी दोस्ती थी, और दोस्ती बहुत गहरी थी, और उस गहरी दोस्ती और संगत की वजह से लोगों ने यह कह दिया कि आप उनके जो है वो मुरीद हैं, जबकि आप उनके मुरीद नहीं हैं। आपकी दोस्ती बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह से, आपकी दोस्ती बहाउद्दीन मुल्तानी ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह से, और यह दोस्ती जो है बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह 1170 ईस्वी में पैदा हुए और विसाल आपका 1267 ईस्वी में है। लाल शहबाज कलंदर से 7 साल बड़े हैं
और उनके विसाल से 7 साल पहले ही ये विसाल पा गए थे। तो मुल्तान में जब आपने कयाम किया, उसके बाद सेहवन में शरीफ में, सेवन शरीफ जिसे आम बोल देते हैं, से इसमें हा आती है लेकिन हा बोलने में नहीं बोलते क्योंकि मुश्किल लगती है, सेवन शरीफ सेवन सेहवन में आप जब पहुंचते हैं, उसके बाद भी कई बार आप बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह के मिलने के लिए मुल्तान आए, इतनी दोस्ती आपकी मजबूत थी। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह से भी आपकी लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह की मुलाकात है, ये और मुल्तान में भी होती रही और सियाहत के दौरान भी हुई, क्योंकि ये लोग चिल्लों के लिए, तबलीग के लिए और बहुत से मकामात पर ये इकट्ठे बैठा करते थे। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश जो है 1173 ईस्वी में है और विसाल आपका 1266 ईस्वी में हुआ। तो आप लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह से 4 साल बड़े हैं और कलंदर के विसाल से 8 साल पहले आपका जो है वो विसाल हो गया। तो मालूम हुआ कि आपकी मुलाकात भी उनसे मुमकिन है और हुई आपसे। तो जो भी मुलाकात जब किसी बुजुर्गों से करवाई जाती है तो प्लीज सिर्फ इतना देख लिया करें कि क्या उस दौर में वो वली जिंदा भी था कि नहीं, क्या उस दौर के अंदर वो वली की इतनी उम्र थी कि ये जाकर वहां बैठते, ये भी जरा देख लिया करें, क्योंकि हमें बहुत सारी चीजों पर फिर दोबारा से ध्यान देना है। सिर्फ इतना ही नहीं कि फलां साहब ने ये लिख दिया है तो हम इसी तरह लिख दें। जैसे लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की मुलाकात बू अलीशा कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के साथ इस तरह बतलाई जाती है और देवमालाई किस्से बयान किए जाते हैं कि जैसे ये इस्लाम का कोई हिस्सा नहीं है बल्कि महाभारत का कोई एक करेक्टर है। अजीब अजीब किस्म की स्टोरी मैं पढ़ता हूं लेकिन मैं वो बयान नहीं करता, टाइम नहीं होता। तो एक बात याद रखिएगा, लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह और बू अलीशा कलंदर मुलाकात हो सकता है, पॉसिबल हो सकता है कहीं हुई हो, मैं इनकार नहीं करता, लेकिन जो यह कहा जाता है कि लाल शाहबाज कलंदर इजाजत लेकर आए बू अली शाह कलंदर से यहां, यह टोटली रॉन्ग है, टोटली गलत है। वो किस तरह, सुन लीजिए। बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह 1209 में पैदा हुए, गौर से सुनिएगा, बू अली शाह कलंदर 1209 में पैदा हुए। आप लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह से 32 साल छोटे हैं, 32 साल छोटे हैं आप। और जब लाल शहबाज कलंदर 1227 में सेवन शरीफ में सेहवन में दाखिल हुए तो बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह की उम्र टोटली 17 साल थी, 17 साल के लड़के थे तब, 17 साल की उम्र थी आपकी। अब बाकी सारी स्टोरीज का अंदाजा आप खुद लगा लीजिए। तो तब आपकी उम्र कितनी थी, 51 साल के, 50 साल के करीब तो थी आपकी उम्र जब आप सेहवन शरीफ में दाखिल हुए। तो अब खुद सोचिए कि बाकी ये स्टोरीज और ये क्या होगा। और जब लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के साथ, बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह के साथ रूहानियत के आला मकामात की सैर कर रहे थे तब बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह की उम्र टोटली 20 साल थी, उससे भी कम थी। तो आपने जाकर सेहवन शरीफ में जाकर कयाम किया, सेहवन शरीफ में तकरीबन 1227 में या इसे आगे आप जो है वहां पहुंचे, क्योंकि 50 साल की उम्र तक तो आपको वहां पहुंचना चाहिए। बाकी के वाकयात और बाकी की चीजें ये बताती हैं कि तकरीबन इतनी उम्र में आप पहुंच गए हैं। कुछ लोग ये साबित करना चाहते हैं कि आप वहां पहुंचे तो सिर्फ 10 साल 11 साल रहे, लेकिन नहीं, वो जो वाकयात हैं और आपकी जो बाकी चीजें हैं वो ये तकाजा करती हैं कि बहुत सारा वक्त हो जो आपने वहां सर्व किया है तो आप वहां पहुंचे। ये सेहवन शरीफ जो है, ये सेहवन शरीफ, ये शहर आज मुल्क पाकिस्तान के सूबा सिंध के जिला जामशूर का एक शहर है जिसकी आबादी 2013 के मुताबिक तकरीबन 10 लाख है। कुछ लोगों ने यह लिखा है कि 1251 में ईस्वी में सेहवन शरीफ में आप आए तो तब आपकी उम्र 73 साल बनती है। आप 51-50 साल की उम्र में, बहुत लेट भी आए हैं, तो 50 साल की उम्र में सेहवन शरीफ के अंदर आपने कयाम जो है वो जाके फरमा दिया। और आप, अब सवाल यह है कि आपने सेहवन शरीफ में ही कयाम क्यों किया, किसी और जगह क्यों नहीं गए? तो एक तो जवाब यही होता है कि अल्लाह की तरफ से ऑर्डर यही था, लेकिन आपके आने से पहले आपके तस्करे की हाँ सेवन शरीफ में, वैसे तो हा आती है, मैं आपको पहले बता चुका हूं लेकिन बोलने में सेवन जो है वो आसान लगता है, वहां आपके तस्करे पहले शुरू हो चुके थे। यहां हुकूमत थी राजा जीर, उसको चौबट, चौपड़, चौपट, ये सारे प्रोनाउंसिएशन है उसके, उसे चौपट राज, राजा चौपट, राजा चौबट, ये राजा चापड़, बहरहाल बहुत से नाम मैंने पढ़े हैं, तो राजा जीर भी उसका नाम है, इसकी हुकूमत थी। और आपको मालूम है कि जब कंट्रोल सख्त ना हो तो
तो फिर क्या होता है? बद इंतजामी, ना इंसाफी। और जब ये बद इंतजामी आ जाती है ना, तो फिर फहाशी और चोरी बढ़ती है। और यही हाल यहां का था। फहाशी कानून के अंदर, हुकूमत के अंदर हो रही थी। पूरा एक बाजार था, बाजार हुस्न, और वहां यही काम होता था। मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी, हिंदुओं की हुकूमत, हिंदुओं की अक्सरियत, हिंदुओं का राज। और आपके आने से पहले तस्करा किस तरह शुरू हुआ? पहले तो राजा जीर को नजूमियों ने बताया। आपको मालूम है कि ये जो हिंदू जितने हैं ना, ये अपनी रोजमर्रा की जिंदगी के अंदर नजूमियों से बार बार पूछते हैं। या तो राजों के पास तो अपना नजूमी रहता है, इन नजूमियों के पास जाना नहीं चाहिए। ये जो मुसलमान जाते हैं, 40 दिन तक उसकी नमाजें कबूल नहीं होती। ये जो हाथ आदमी दिखाता है ना जाके, इनके पास मत जाया करो। सख्ती से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। लेकिन ये आजकल क्या करें कि मुसलमान सारे, अभी देखिए, अभी पाकिस्तान के बारे में जो टॉप का नजूमी है, उसने जो बताया था सब कुछ उसके उलट हुआ, तो पता चला कि ये लोग सच्चे नहीं होते, इनको गलती हो जाती है। उसके नज़दीक जो अब मौजूदा वजीर आजम बना है, इसने वजीर आजम बनना ही नहीं था, मुझे बात आप समझ रहे हैं, लेकिन वो वजीर आजम बन गया। तो मालूम ये हुआ, तो ये जो बड़े बड़े राजा और बादशाह होते थे ना पुराने, ये नजूमियों को पास रखते थे। और जो हिंदुओं के अंदर राजा, देख लीजिए, शादी करनी हो, काम करना हो, कुछ भी करना हो, नजूमियों के पास जरूर जाते हैं। तो राजा जीर के अपने नजूमी थे, नजूमियों ने उसे बता दिया था कि देखो भाई, तेरी सल्तनत के अंदर एक मलीच आएगा। मलीच उनकी जुबान के अंदर मुसाफिर को कहते हैं, अजनबी को, जो यहां का बासी नहीं होता, लोकल नहीं होता उसको। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता यही लफ्ज मलीच अपने माना बदल गया, और इसका माना हो गया पलीत आदमी। अब वो मुसलमानों को मलीच कहते हैं, जबकि पुरानी जुबान के अंदर मलीच जो होता था, इसका माना होता था वो कि जो बाहर से अंदर आता है, मुसाफिर। तो उसने बताया कि एक मलीच मुसलमान आएगा, तो वो यहां आकर बसेगा। तो उसने बात सुनी नहीं। और उसके बाद दूसरी अलामत जो है वो ये थी कि सेवन शरीफ के अंदर ही एक कलंदर दीवाना वो आवाजें लगाया करता था, मेरा मुर्शिद आ रहा है, और खड़ा भी बिल्कुल राजा जीर के महल के सामने होता, मेरा मुर्शिद आ रहा है, तुम सब उसका इस्तकबाल करो, इसी में तुम्हारी भलाई है, मेरा मुर्शिद आ रहा है। वो ये इन्होंने एक दिन सुना, दो दिन सुना, तीन दिन सुना। अब देखिए कि एक आदमी अपनी आवाज किसी और जगह पर जाके बुलंद करे तो चलो बर्दाश्त में आ जाती, एक आदमी डायरेक्ट सुन रहा है, और वो भी हिंदू, और ऊपर से राजा। अब वो सुने कि भाई एक मुसलमान की तो बात कर रहा है, इसको रोका नहीं, रुका, मारा, शायद चुप कर जाए, मारने से भी पकड़ के अंदर बंद कर दिया, फेंटी लगाओ रोज इसको, मुसलमानों की आमद की खबर देता है और मुसलमानों की जय जयकार करता है, हमारी नहीं, मारो इसको, बड़ा मारा, जंजीरों से बांध दिया। तो वो बोदला जो थे, वो जो भी थे, वो जगह को साफ करते बैठे और एक ही नारा लगाया, मेरा मुर्शिद आ रहा है, मेरा मुर्शिद आ रहा है। तो इसी जगह में आप तशरीफ लाए। तो देखिए, हमारे और औलिया कराम के अंदर बड़ा फर्क है। हम लोग जब पढ़ लिख जाते हैं, डिग्री ले लेते हैं, तो हम ढूंढते हैं ऐसी नौकरी मिले कि जिसमें सुकून हो, आसानी हो। औलिया कराम को मैंने देखा है कि जब ये पढ़ लेते हैं, सारा इल्म हासिल कर लेते हैं, तो ऐसी जगह जाके नौकरी मिलती है जहां मुश्किलात हो और परेशानी हो, वहां जाकर इनको नौकरी मिलती। अब देखिए कि इतना पढ़ने के बाद माहिर लिसानियात हैं, ग्रामर के अंदर एक्सपर्ट हैं, कई जुबानों के माहिर, ये इल्म कुरान हदीस सब जानते हैं, नौकरी आके कहां ढूंढी? सबसे मुश्किल जगह, कि जहां हिंदुओं की हुकूमत, हिंदुओं की अक्सरियत। और रुके कहां आके? कि उस जगह के आगाज में रुके कि जिसके आगे सारा पूरा बाजार तवायफों का है, वहां आकर लाल शबाज कलंदर ने डेरा लगा लिया। कितनी मुश्किल जगह, कितनी मुश्किल नौकरी। जब डेरा आपने लगा लिया, तो लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह अकेले नहीं आए थे, आपके साथ दरवेशों की पूरी जमात थी, आके डेरा आपने लगा लिया। अब होता क्या है कि ये जो बाजार हुसन होता है ना, दिन के वक्त यहां अंधेरा लगता है और रोशनियां रात के वक्त होती हैं, दिन के वक्त सब कुछ चीजें बंद हो जाती हैं और रात के वक्त हर शय जो है वो खुल जाती है। अब जब रात हुई तो लोग आने लगे, अब जब आए तो देखा कि आगाज ही में ही, बाजार के शुरू में ही फकीरों का डेरा है। तो आप अपना खेमा लगा के, दरवाजे को खुला रख के आप वजीफे में मशगूल हो गए। जो ही वो एंटर हों, एक अजीब सा एक झिझक और दबदबा और हैबत तारी हो जाए उन लोगों के ऊपर, बड़े परेशान हो। तो ये पहली रात थी, आधे चले गए, आधे आगे गुजर गए, आधे वापस चले गए, तो काम जरा मांग पड़ गया, गाहक कम हुए, खुसर खुसर शुरू हुई। कह लगे यार आज गाहक कुछ कम आए हैं, पता तो करो क्या वजह क्या है। लोग आपको पता बाजार में फिरते ही रहते हैं, बताया यार कुछ लोग आए हैं, आके डेरा लगा लिया बाजार के शुरू में उन्होंने। सुबह के वक्त सब गए, कहने लगे ओ तुम्हारी वजह से लोग जो हैं वो कम आए हैं, तुम यहां से अपना डेरा हटा लो। आपने फरमाया भाई देखो, हम अल्लाह के बंदे हैं, उसकी जमीन के ऊपर आके बैठे हुए हैं, ये तुम्हारे ना तो बाजार के अंदर है
ना ये तुम्हारी मलकियत, हम बाहर बैठे हुए, हम तो अल्लाह के हुक्म के पाबंद हैं। ये दरवेशों से गुफ्तगू हो रही है, वापिस चले गए ये लोग। बाकी बात तो ठीक थी। दूसरे दिन क्या हुआ कि दूसरी जब रात हुई, अब लोग जो पहली रात आए थे उससे भी कम आ गए, तो लोगों से पूछा जाता तुम आते क्यों नहीं, कहने लगे जू ही दाखिल होते हैं तो एक दिल पे दबदबा रोब तारी हो जाता, एक शर्म सी महसूस होती है। अब दूसरी रात जब बिल्कुल ही मांद पड़ गया तो अब तवाइफें जो हैं वो खुद आई, तवाइफें खुद आई, राजे दरवेशों से बात करने लगी। तो उन्होंने कहा हमसे बात मत करो, जाओ हमारे शाह के पास जाओ, हमारे पीर के पास जाओ। कहा वो क्या, वो खैमे में। अब आपको मालूम है कि ये बात तो होती है, मौलवी दरवेश वली कामिल जब इनके सामने लोग आते हैं तो शर्म तो महसूस करते हैं। सर को उन्होंने ढांप लिया, अंदर गई, दाखिल होकर कहने लगी हम ये तो नहीं जानते कि आप कौन हैं, क्यों आए हैं आप, लेकिन हम आपको इतना बता दें कि आपकी वजह से हमारा कारोबार ठप हो गया है। लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह, आपके गले में वो पत्थर रहता था उसकी वजह से सर झुका रहता था, सर झुकाए, आपने औरतों के चेहरे को नहीं देखा, सर झुकाए, फरमाने लगे, कहने लगे देखो हम तुम्हें कुछ नहीं कह रहे, ना बंदों को कुछ कहा है, और अगर तुम गुनाहों की तिजारत करना चाहती हो तो तुम्हारी मर्जी। आपने एक ऐसा जुमला बोला शायद समझ जाती पर समझ ना पाई, वापस चली गई, वापस गई। अब दिन ब दिन लोगों की तादाद कम होने लगी, कम होने लगी। ये तवाइफों का पूरा ग्रोह जो है राजा जीर के पास चला गया। इसके बाद जब पहुंची ये औरतें, कहने लगी ये हुकूमत तुम्हारी, अवाम अक्सरियत हिंदुओं की, और एक मरीच जो मुसलमान है वो तुम्हारी सल्तनत में आके उसकी वजह से सारा कारोबार ठप है, और हमारी वजह से तुम्हें जो है वो टैक्स भी मिलता है, हम ज्यादा देते हैं तुम्हें, तो तुम हमारी रक्षा करो, हमारी हिफाजत करो। राजा जी ने फौरन से सिपाही भेज दिए, जाओ जल्दी से जाओ, ये दरवेश जितने बैठे हैं बाजार के शुरू में सबको उठा दो, पहले नरमी से बात करना, अगर ना माने तो जबरन वहां से मार मार के इनको निकाल दो। अब सिपाही का एक जत्था एक ग्रुप आ गया, आते सारी दरवेशों को कहने लगे उठो यहां से, कहां बैठे हुए तुम, ये तुम्हारी जगह नहीं है। तो दरवेश जो है वो अकड़ के बोले सुनो हम तुम्हारे हुक्म के पाबंद नहीं है, हम अपने शह के हुक्म के पाबंद हैं, अपने कलंदर के हुक्म के पाबंद हैं। कहा कौन है तुम्हारा कलंदर, कहा वो खैमे में। अब वो सिपाहियों का जो बड़ा था वो आगे बढ़ा, आगे बढ़ के जब वो खैमे में दाखिल हुआ पीछे उसके तीन चार और दाखिल हुए। अब जब आप उसी वक्त वहां यूं जलवा फरमा है बैठे हुए, वो बात करना चाहता है जुबान नहीं खुल रही, पांव बढ़ाना चाहता है कदम वहां जम गए, जैसे कि जमीन से किसी ने उसके पांव को पकड़ लिया है। लाल शहबाज कलंदर अपना पढ़ते जा रहे हैं, वो बोलना चाहता है लेकिन जुबान नहीं हिल रही, ऐसे जैसे किसी ने ताकत को सलब कर लिया है। और जब वापस मुड़ने लगे तो ताकत बहाल हो गई, एकदम से तमाम सिपाहियों के अंदर रोब और दबदबा बैठ गया। वापस जाके राजा जीर से कहने लगे राजा हम तुम्हें कुछ बता नहीं सकते, हमारी जुबानें वहां जाके बंद हो जाती हैं, पांव हमारे जो है वो जकड़े जाते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। ये एक ऐसी बात थी कि जिससे राजा के दरबार के अंदर भी जो है वो दबदबा हुआ। राजा ने नजूमियों को बुला लिया, कहने लगा यार ये क्या है मसला, आए दिन हम कमजोर से कमजोर पड़ते जा रहे हैं, ये क्या है। तो नजूमियों ने वही जुमला याद दिलाया, कहा हमने आपसे कहा था कि एक मलीच आएगा, यानी मलीच आपको मालूम है उनकी जुबान के अंदर संस्कृत के अंदर कहते हैं जो मुसाफिर होता है, कि वो आएगा मुसलमान और यहां रहेगा, और ये वही है, ये आ गया है। अब तुम इसको किसी तरीके से जेर नहीं कर सकते राजा, ये बात सुन लो। लेकिन आपको मालूम है कि जो इस सीट के ऊपर बैठ जाता है ना वजारत की बादशाहत की सीट पर, उसका दिमाग की परवाज कहीं और ही होती है। क्या लगा लो दौलत से क्या नहीं हो सकता, मैं अपनी दौलत के साथ इनको यहां से लालच दे के निकाल दूंगा, ये रहना ही चाहते हैं ना तो कहीं और जाके चले जाएं। अपने वजीर से कहा इधर आओ, ये सारी दौलत जो है ये हीरे जवाहरात ये सोना ये चांदी ये लेके जाओ, थाल में डालो और ये पूरी भरी हुई थाल जाके शेख को दे दो कलंदर को, और उसे कहो कि ये दौलत ले लो, और ये लेने के बाद जाओ कहीं और जाके जमीन मूल ले लो, इससे तुम बहुत सी जमीन खरीद सकते हो, बल्कि गांव खरीद सकते हो, ये जगह छोड़ के चले जाओ। तो लालच से भी चले जाए तो भी जीत है, किसी को क्या पता चले कि क्या किया था। अब वजीर खुद आया कलंदर के खैमे में दाखिल हुआ, लाल शहबाज कलंदर जलवा फरमा है, और अल्लाह के बंदे कलंदर तो कहते ही उसे जो दौलत की तरफ नजर उठाकर नहीं देखता, तुम उसे दौलत देना चाहते हो। जब उसके उनके दरबार में पहुंचे तो कलंदर की एक अलामत आपको मैं बता दूं, कलंदर जो होते हैं उनका मच होता है, ये उनकी निशानी है, वो आग जलती रहती है, वो उस मच के बड़े फायदे होते हैं, ये नहीं कि वो आग के पुजारी होते हैं। मच का एक फायदा होता है रोशनी मिलती है, दूसरा फायदा क्या होता है कि वो बेचारे दरवेश खाना पका लेते हैं, समझ आ गई है। तीसरा जो है फायदा होता है सर्दी से बचते रहते हैं, गर्मी के अंदर जरा थोड़ी सी मांद पड़ जाती है। मेरे पीर मुर्शिद हैं सैयद रजा शाह गिलानी
रहमतुल्लाह अलैह, उनकी भी कलंदराना ही आदत थी, तो उनके यहाँ भी मैंने देखा दरवेश जो है वो जलाया करते थे। तो ये मच जो है, मच इसके बहुत से फ़वाद होते, तो वो मच जो है ना वो आपके सामने जलता था जहाँ बैठते थे, दरवेश खाना भी पका लेते और भी काम होते रहते। वो दौलत लेकर आया, थाल भरा हुआ कि शायद कलंदर को खरीद लेंगे, तो हालात के कदमों पे कलंदर नहीं गिरते। तो जब लाया, कहने लगा जी ये राजा ने भेजा है, आप ये दौलत लीजिए और ये जगह को छोड़िए और चले जाइए यहां से। आपने वो तश्त पकड़ के ना दौलत पूरी पकड़ के जलते हुए मच के अंदर फेंक दी, और मच कलंदर खुद कलंदर के बाद शायद मच बुझा, जब कलंदर बैठा हो फिर मच जो है वो भी वो आग जो है वो जलती है, फिर खूब जब उसके अंदर फेंक दिया, ये वजीर की बेइज्जती थी, राजा की भी बेइज्जती थी, आग के अंदर फेंक देना इस बात की अलामत है हम तेरे हीरे जवाहरात को हम कुछ नहीं समझते, जाओ। और आपने फरमाया वजीर सुन, तुम लोगों ने अब हमें लालच दिया है, एक बात याद रखना, यहां से हम नहीं जाएंगे, तुम जाओगे, ये राजा से कह दो तुम जाओगे और तुम्हारा इकतदार जाएगा, हम यहां से नहीं जाएंगे। और जाते हुए एक और बात सुन लो, मेरे उस मुरीद को ईशा तक आजाद कर दो, ईशा तक, सूरज डूबने के बाद हमारी नमाज होती है ईशा, ईशा तक उसे आजाद कर दो, अगर तुमने आजाद ना किया तो राजे से बोल दो कि मैं आजाद करवा लूंगा और जाओ चले जाओ। तो सीख पा होकर वहां से चला गया, इनकी जुरत, हुकूमत हमारी हो और ये हमें यूं कहेंगे कैदी हमारा छोड़ दो। वापस जाके राजा जीर को सारी बातें बताई, राजा तेरी दौलत को उन्होंने फेंक दिया आग के अंदर। दूसरी बात, उसने ये कहा है कि मेरे मुरीद को छोड़ दो जो तुमने कैद कर रखा है, अब वक्त आ गया है कि तुम उसे छोड़ दो, नहीं तो मैं ईशा के वक्त मैं खुद छुड़ा लूंगा। राजा ने कहा अच्छा देखते हैं कैसे छुड़ाता है, दरवाजे अच्छी तरीके से बंद कर दो, हम देखते हैं कि आप कैसे छुड़ाएंगे। असर, मगरिब, ईशा का वक्त हुआ, लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने नमाज पढ़ाई, नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद आपने वो जेल जिस तरफ थी वो बिल्कुल महल के करीब थी, जेल की जानिब आपने मुंह किया। जब आपने जेल की जानिब मुंह किया तो आप फरमाने लगे, बुलंद आवाज से कहने लगे, ओ बोदला कहां हो तुम, आओ तुम्हें देखने को आंखें तरस गई हैं। मैं इतना जुमला ही कहा, एकदम से बोदला उठे, मेरा मुर्शिद आ गया, मेरा मुर्शिद, फिर वही मेरा मुर्शिद आ गया, मेरा मुर्शिद आ गया, आवाज उनके कानों में पड़ी, जंजीरें एकदम से खुल गई, जंजीरें खुद बहुत खुल गई, जंजीरें खुली, मेरा मुर्शिद आ गया, मेरा मुर्शिद आ गया, यूं तोड़े तो दरवाजा खुल गया। जब मेन गेट पे पहुंचे तो वहां जरा रुकावट थी, दीवार में शक हुआ, दीवार क्रॉस करके निकल गए, क्योंकि बंदे तो मेन गेट पे थे, दीवार में से निकलते हुए ऐसे जैसे कोई आवाज या कोई चीज उनका हाथ पकड़ के खींचती जा रही है और वो कहते जा रहे मेरा मुर्शिद आ गया, मेरा मुर्शिद आ गया, मेरा मुर्शिद पहुंच गया, मेरा मुर्शिद पहुंच गया, सीधे खैमे तक पहुंचे। और उस वक्त लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह अपने दरवाजे पर ही खड़े थे, खैमे के दरवाजे पर ही खड़े थे, सीधा बोदला उनके कदमों में गिरे, आपने उठा के सीने से लगाया, सारे दरवेश पूछने लगे हुजूर ये कौन है, फरमा लगे ये भी तुम्हारा भाई है, नाहक हाकिम ने इसको पकड़ कर कैद कर दिया था, ये तुम्हारा भाई है। आपने फिर खुद मरहम पट्टी की, जख्मों के ऊपर जो मरहम लगा, फरमा लगे तुम रहो यहां हमारे पास। अब ये जंगल की आग की तरह बात फैली कि उन्होंने वाकई अपना मुरीद छुड़ा लिया है, अब तो परेशान हो गया, कह लगे ये क्या हो रहा है, जादू बेबस है, सिपाही आगे हिलते नहीं है, जो कोई जाता है तो वापस आता है तो कुछ बोलता नहीं है, क्या करूं मैं। शोर बरपा हो गया, शोर जब बरपा हुआ तो वाइफों ने वो जगह छोड़ दी, क्योंकि अब सिपाही भी कुछ नहीं कर सकते, वो बाजार पूरा खाली हो गया, वो औरतें वहां की कहीं और चली गई। तो लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने, ये नाचने गाने वाली हैं, ये जो तवायफें थी इनको वहां से भगाया था, अब पता नहीं फिर दोबारा कैसे आ गई। तो अब अगर कोई आदमी ये एतराज करे जी वहां धमाल होता है, वहां नाच गाना होता है, और अल्लाह के बंदो उनकी हिस्ट्री तो पढ़ लो, उन्होंने इनको मार भगाया था, ये फिर से वापस कैसे आ गई। तो अगर आई हैं तो साहिब मजार का इसके अंदर कोई जो है वो अमल दखल नहीं है। तो अगर तुम कहो जी कि इतनी ताकत हो मजार वाले में तो वो इनको हटाता क्यों नहीं है, तो यही सवाल तो फिर अल्लाह पे भी होगा, भाई अल्लाह ने रोका हुआ है ना, फांसी करने से मना किया ना, चोरी करने से मना किया है ना, तो फिर तो यही इतराज अल्लाह पे होगा, जब अल्लाह सबको मना कर रहा है तो दुबई में क्या हो रहा है, तो फिर तो अल्लाह पे भी इतराज होगा कि अल्लाह फिर क्यों नहीं रोकता। ये कोई ऐसा इतराज किया करोगे कि जो किसी की समझ में आ जाए, वली अपनी जिंदगी के अंदर सब कुछ मना कर गया, अब अगर कोई दरबार पर मजार पर करता है तो ये उसका कसूर है, किसी मजहब का या मसलक का कसूर नहीं, ना बुजुर्ग का कोई कसूर है। तो आपने वहां से नाचने गाने वालिए और यह सब तवायफों को भगा दिया,
और बल्कि ऑर्डर दे दिया, आपने फरमाया कि सब मकान मिसमार कर दो। जब मकान मिसमार करने लगे तो जिमीदार आ गया जिसकी वो जमीन थी। कहने लगा बाबा तू मेरे मकान मिसमार नहीं कर सकता, ये हमारी मलकियत है। आपने फरमाया देखो ये खुदा ताला की जमीन है, जगह पलीत हो गई थी, मैंने अपने दरवेशों को हुक्म दिया है कि जगह को पाक कर दो, यहां के रहने वाले चले गए, ये मकान गिराने हैं ताकि जगह पाक हो जाए। वो जिमीदार तवाइफों की साइड ले रहा था कि मकान बरकरार रहे और मैं उनको वापस लाऊं और मुझे किराया मिले। आपने फरमाया ये जगह पाक करना है, हमें पाक करने का हुक्म हुआ है। वो आदमी गालियां देने लग गया, वो जिमीदार जो मालिक था घोड़े पर बैठा हुआ और गालियां देने लगा। जब वो गालियां दे रहा है तो हजरत लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने अपना आसा जो डंडा था वो हल्का सा उसको लगा दिया। जब लगाया एकदम वो चीखने लग गया, चीखा धड़ाम से नीचे गिरा, ये मनका उसका टूटा और मर गया। जब वो मरा तो आपने अपने दरवेशों से फरमाया हिंदू है गड़ा खोद के इसका दफना दो, इसको गड़ा खोद के दफना दो, गड़ा खोद के दफना दिया। अब सब के सब डरे हुए, जो जिमीदार के साथ लोग आए थे वो भी हाथ नहीं लगा पा रहे, बोल नहीं के क्या करें, एकदम से वो चीखता हुआ मर गया है, आपने डाल दिया। ये बात जब हुई अब राजा खुद आ गए, जिमीदार की ठीक ठाक हैसियत थी वहां से वंशली में। राजा को जब मालूम हुआ तो सिपाहियों को लेके साथ आया, तुझे गिरफ्तार करना है। फरमाया जुर्म क्या मेरा? कहा तुमने एक जिमीदार को मारा है, क्योंकि हिंदुओं ने शोर बरपा कर दिया, हमारा बंदा मार दिया मुसलमानों ने, हिंदू मुस्लिम फसाद हो गया, लड़ाई शुरू होगी, इनकी जरूरत की ये हमारे बंदे को मारे, इतने अमीर जिमीदार को। बाबा के सामने राजा खड़ा कहने लगा तुमने एक जिमीदार को मारा है, ये तुम्हारा जुर्म है और हम गिरफ्तार करने आए हैं। अपने फरमान लगे मैंने किसी बंदे को नहीं मारा, असल में हुआ यह कि कुत्ता भौंक रहा था और जब वो काटने के लिए दौड़ा तो हमने काटने के लिए झपटा तो हमने मार दिया। कहने लगा कुत्ता? सारे बंदे कह रहे हैं कि जिमीदार ने, आपने जिमीदार को डंडा मारा है। आपने फरमाया नहीं कुत्ता मारा है, वो काटने के लिए दौड़ा था, अब तुम ही बताओ। सब लोगों ने कहा नहीं नहीं जी वहां घड़े में बंदे को दफना। आपने फरमाया देख लो अगर बंदा हुआ तो मुझे पकड़ के ले जाना। राजा की हालत अजीब हो गई, आगे बढ़े, सिपाहियों को हुक्म दिया कि जमीन को खोदो, क्योंकि वाकया तो बिल्कुल अभी ताजा ही है। जमीन को खोदा गया तो अंदर जिमीदार नहीं था, कुत्ता था। राजा भी हैरान, सब चुप, कहें तो क्या कहें। लाल शबाज कलंदर ने फरमाया कुत्ता था, भौंक रहा था। वापस चले गए, वापस बैठे, पूरी सल्तनत का निजाम बंद है, सिर्फ एक ही सोच रहे हैं कि लाल शबाज कलंदर को, इस बाबे को, कलंदर को कैसे निकालें। जादूगरों को फिर बुलाया गया, जादूगरों को जब बुलाया गया अब सब जमा हो गए, पूरे लोग वुजारा उमारा बड़े बड़े करता धरता सब जमा है और जादूगर भी बैठे हैं। अब सोच रहे हैं कि क्या किया जाए कि ये यहां से निकल जाए या इसके ऊपर असर किया जाए। ना तो जादू का असर हो रहा है ना सिपाहियों का, ताकत का असर हो रहा, क्या किया जाए। तो जादूगर एक बोला, क्या लगा राजा एक चीज तुझे मैं बताता हूं, अगर वो हो जाए तो हमारे जादू का असर हो जाएगा। तो ये सब लोग जितने समाप्त कर रहे हो ये सुन लो, हम छोटी सी भी नेकी करें ना तो जादू का असर जायल हो जाता है, ये बात याद रखना। या हम मुसलसल बुराइयां करते रहते हैं तो दूसरों का असर हमारे ऊपर हो जाता है, इसलिए प्लीज एक तो बावजू रहा करो और दूसरा नमाज 5 टाइम की पढ़ते रहा करो, तीसरा कलेमा पढ़ते रहा करो, तुम पर असर नहीं होगा। ये जब तुम नेकियां छोड़ देते हो बुराइयां करते हो तो फिर चीजों का असर होने लग जाता है। तो अब उस जादूगर ने खड़े होकर कहा अगर एक काम हो जाए तो मेरे जादू का असर हो जाएगा या मर जाएगा, तुम्हारी जान छूट जाएगी। उसने कहा क्या किसी तरह हराम गोश्त जो है वो इनको खिला दो। राजा ने कहा अच्छा ये मेरे जिम्मे। फौरन ऑर्डर दिया गया कि हराम गोश्त पकाया जाए। आप जानते हैं हराम गोश्त क्या होता है, पोर्क। वो पकवाया गया, वो पकवा के बड़े और भी खाने पकाए गए और उनमें थोड़ा थोड़ा शामिल कर दिया गया। शामिल करके एक बहुत दस्तरखान सजाया गया, सजाकर आप लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के खैमे की जानी भेजा गया, और भेजा भी दूसरे बंदों को ताकि पता ना चले, ये समझे कि शायद कोई आम आदमी दरवेशों के लिए खाना लेकर आया। तो थाल जब भेजा लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के खैमे के अंदर वो बंदा दाखिल हुआ। कहने लगा हुजूर आपके लिए खाना लाए हैं दरवेशों के लिए। आपने फरमाया अच्छा। आप खड़े होकर आपने यूं ऊपर से कपड़ा हटाया, जब आपने कपड़ा हटाया तो कपड़ा हटा के खाने को देखा आपने तो गोश्त को देखते ही आपका रंग तब्दील हो गया। और अगर आप मेरे पीछे के 36 लेक्चर सुन लें तो कई लेक्चर्स के अंदर आपको पता चलेगा कि बुजुर्गों को पता चल जाता है ये गोश्त चोरी का है, ये किसका है, गुस्से से पकाया गया है या मोहब्बत से पकाया गया, ये उनको मालूम हो जाता। जैसे नक्शबंद सिलसिले के अंदर उनको पता चल जाता था कि ये पकाने वाले ने गुस्से से, अगर उसने जोर से चमचा भी मारा होता था तो बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह अलैह को पता चल जाता था। हाँ आप ये चीजों जब आप पढ़ेंगे तो आपको डिटेल से पता चल जाएगा। एकदम से कपड़ा हटाया, आपको पता चल गया गोश्त हराम है, उस पर रंग आपका बदल गया। फरमा लगे बस अब खत, यूं बर्तन पकड़े आपने उल्ट दिए, और जब आपने बर्तनों को उल्टा तो जितनी कबीना वहां बैठी थी बंदे बैठे थे महल पूरा गिरा, राजा जीर समेत सारी के सारे मर गए।
जब सब के सब मर गए, सेवन शरीफ खाली हो गया, सब के सब वहां मर गए। तो आप अब हर वक्त हर तरफ लाल शबास लाल शबास लाल शबास। आपने वहां मदरसा कायम किया, उस मदरसे के अंदर आप खुद पढ़ाने लगे, पहले सुबानों का इलम होता, आप सिंधी भी जानते थे, संस्कृत भी आप जानते थे, अरबी फारसी तो खैर आप जानते ही, तुर्की जबान भी आपको आती थी, टर्किश भी आती थी। आपने वहां पढ़ाना शुरू किया कुरान हदीस फिक्र इल्म, और वहां के मदरसों के लिए, और कुरान और हदीस पढ़ने से पहले सर्फ और नाह पढ़ना बहुत जरूरी होता है, वरना कुरान का तर्जमा समझ में नहीं आएगा। तो आपने खुद लिख कर दिया बच्चों को कि ये कवानीन है सर्फ के और ये कवानीन है नाह के, वो कवानीन आपने लिख कर दिए। और आपने तकरीबन चार किताबें लिखी हैं, अक्द के ऊपर भी आपकी किताब है, सर्फ पे भी आपकी किताब है, ये किताबें सर्फ सगीर है, यू भी किताब मिजानु सर्फ भी कहते हैं, ये चीजें जो है वो आप किताबें आपने लिखी और मदरसे के अंदर लोग जो है वो पढ़ने लगे। आज तक अगर नाम जिंदा है ना तो सिर्फ एक दो बंदा पैरोकार नहीं होता कि जिसकी वजह से ना फिर ये समझ जाओ कि वो जुबान हर जुबान के ऊपर उसका नाम है। तो लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अब पढ़ाना शुरू कर दिया, खुद भी चक्कर लगाते, तबलीग करते, लोग इस्लाम कबूल करते, लेकिन जबरदस्ती नहीं है, हिंदू भी आते, सिख भी आते, मुसलमान भी आते, सब आते और लोग इस्लाम भी कबूल करते। सबसे ज्यादा आपसे मोहब्बत जो वहां की, वो एक कबीला है हिंदुओं का, हिंदू भी आज भी हिंदू आते हैं, उनमें से जो हिंदू है कानूगा कानूगो को प्रोनाउंसिएशन जो भी है, तो ये जो लोग हैं ये आपसे बड़ी मोहब्बत करते थे, इनकी बीवियां इनकी औरतें आपसे बड़ी अकीदत रखती थी, और आज भी इस खानदान के लोग जो हैं वो दूर दराज से आते हैं और आकर अपनी अकीदत का इजहार करते हैं। इसका दूर दराज इलाकों में आप जाते और औलिया कराम से भी आपके तल्लुकात वाबस्ता थे, वो भी आते आप भी जाते, बहुत से औलिया कराम आते आपकी तरफ। एक रस मेहंदी ले जाना है मेहंदी, और वह आप अभी भी वहां देखेंगे, ये इसका पस मंजर क्या है? असल में आखिरी जो उम्र आपकी गुजरी ना, आखिर जो 5-7-8 साल हैं, जज्ब की कैफियत आपके ऊपर तारी रहेगी, और बीच में भी ऐसे ही होता था, कई कई दिन आपके ऊपर जज्ब की कैफियत तारी रहती थी। तो आप क्या करते थे, फिर गले के अंदर आप वो पत्थर जो है वो डाल लेते और फिर आप गली में गुजरते, जहां मन आता वहां बैठ जाते, यूं फिरते रहते थे। तो जब जज्ब की एक दौर के अंदर कैफियत तारी थी आप पर, तो आप एक गली की नुक्कड़ पर बैठ जाते थे, गुजरते और वहां बैठ जाते। वो जो वो बाजार जो था ना, वो गली जो थी, मोहल्ला जो था, वो हिंदुओं का एक खास जो है कबीला था, कानूगा कानूगो जो प्रोनाउंसिएशन, सॉरी अगर गलत हो जाए। तो ये जो कबीला था, ये इसके बंदे भी आपसे बड़ी अकीदत रखते थे और औरतें भी, और औरतें बड़ी बापर्दा थी, जैसे मुसलमान के सैयद ज्यादे ज्यादी पर्दा करती है ना, वैसे पर्दा करते थे लोग, शायद उनसे मुतासिर होंगे। तो वो जब भी बावा आते ना लाल शबास कलंदर रहमतुल्लाह अलैह, तो वो बालकनी से देखती, विंडो बंद करके थोड़ी सी खोलती और देखती रहती, लेकिन आपके गले में तो पत्थर होता था, आप तो यूं सर झुकाए रखते थे। उसका मन चाहता था कि मैं कभी बाबा की जियारत करूं। आप गुजरते थोड़ी देर बैठते, जज़्ब में गुजर जाते, आते जज़्ब में गुजर जाते, वो कैफियत ही। आप एक दिन क्या हुआ कि जब आप गुजर रहे थे, वो विंडो में से गिर गई या उसने खुद को गिरा दिया, अल्लाह आलम, अल्लाह बेहतर जानता है, गिर गई या गिरा दिया, सीधी आकर आपके कदमों में गिर गई। आप पता, जब आदमी ऊपर से गिरता है ना, तो ज्यादातर चोट यहां लग जाती है, वो मणका टूट गया, वो तड़पी। अब आपकी नजर तो नीचे थी, आप पर जो चादर थी ना, आपने उठा के उसके ऊपर दे दी, चादर उठा के उसके ऊपर दे दी। काश के वलियों पर एतराज करने वाले तहकीक से उनके वाकियात को पढ़ लेते, तो फिर वो अपने स्पीकर पे इतना चीख और चल्ला कर लाल शबास कलंदर के बारे में ना बोलते और अपनी आकबत को खराब ना करते। तो आपने चादर दे दी उसके ऊपर, चादर दी, वो बेचारी मर गई। जब मरी, अब आ गए, वो पूरा कबीला पहले ही आपसे अकीदत रखता था, कई लोग आपकी मोहब्बत में कारोबार छोड़ चुके थे इसी कबीले के, वो आए तो ले जाने लगे। अब जाए इसको उठाते हैं और जला देंगे, हिंदुओं के यहां तो जलाते हैं। उठाया जब तो लाश नहीं उठती, 1, 2, 3, 4, 5, फिर आप खुद ही बोल उठे, फरमाने लगे, तुम सारा सेवन भी ले आओ ना, तो इसकी लाश नहीं उठा पाओगे। क्यों बाबा, क्या इससे कोई जुर्म हो गया है? फरमाने लगे, नहीं, इससे जुर्म नहीं हुआ, अब इसकी अर्थी नहीं, इसका जनाजा उठेगा। तो जब जनाजे का मतलब क्या होता है, यानी जलाएंगे नहीं, फरमाने लगे इसका जनाजा उठेगा। अब उसका जनाजा उठा, उसकी कब्र आज तक मौजूद है,
तो वहां से मेहंदी जो है वो हिंदू कबीला लेकर जाता है। अब जरा देखिए इसे, तो ये जो कबीला लेकर जाता है इसके अंदर जो है अब हिंदू औरतें शामिल होती हैं। आज जब ये बाजार से गुजरता है पुलिस इसकी हिफाजत में होती है, इसके साथ साथ अब फिर दूसरे लोग भी शामिल हो जाते हैं। जब वो दूसरे शामिल होते हैं तो ये धमाल डालते हैं। अब धमाल डालते हुए बंदे औरतें ये मेहंदी जा रही होती है, तो कौन ले जा रहा है? हिंदू। तो अब इस ग्रुप को देखकर बिना तहकीक किए मौलवी साहब ने इतराज कर दिया कि देखो क्या हो रहा है, देखो क्या हो रहा है। तो फिर मुझे भी इतराज करने दीजिए। जैसे मुझे एक साहब ने आकर पूछा, यार ये अरबी क्या कर रहे हैं दुबई के अंदर? मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगे यार बड़े बड़े अरबी बैठे हुए पैसे लुटा रहे होते हैं। भाई मैंने कहा मैंने तो नहीं देखा, तू जो कह रहा है, कहता गाने बजाना होता है, इतना कुछ होता है, ये क्या हो रहा है? तो मैंने कहा इससे मुराद अब ये तो नहीं ना कि अब दुबई में अरबी अगर कुछ कर रहे हैं तो तुम सऊदी अरब के इमाम को कहोगे कि ये लोग क्या कर रहे हैं? वो उसका अपना, अब लबनान में तुम चले जाओ, वहां अरबी है, तुम अगर अरबियों को देखो, या अगर कोई आदमी किसी दाढ़ी वाले मौलवी को पेशावर में चर्स बेचते हुए देखे तो वो कहे जी वो फलां फिरके के आदमी जो है वो देखो वहां चर। मैंने कहा नहीं, एक आम आदमी अगर कोई काम कर रहा है, खा वो किसी फिरके से ताल्लुक भी रखता है, तो उस आम आदमी के अमल की बुनियाद पर फिरका झूठा नहीं हो सकता। हां उस फिरके के बानियान में से या बुनियादी बंदों में से कोई बंदा काम करे तो फिर उस पर एतराज करेंगे। तो ये धमाल डालना और ये मेहंदी ले जाना और ये औरतों का धमाल डालना, औरतों का जाना, ये वो है हिंदू, और वो स्पेशली तौर पर जाता है। आप जाइए जाके क्लिप देख, ये देखिए, और वहां जाकर देख लीजिए। लेकिन अब क्या हुआ कि मौलवी साहब ने यहां बैठकर इतराज कर दिया और लोगों ने उन क्लिपों को छाप दिया। तो अब अगर किसी के पास पैसे आ जाएं और वो दुबई के अरबियों के क्लिप छापकर सऊदी अरब के लोगों पर इतराज कर दे तो ऐसी बात नहीं है। इस्लाम की तबलीग करो, जमात की तबलीग मत करो। तो उर्स के मौके पर ये मेहंदी जो है ये यहां से फिर ये औरत की कब्र से फिर वहां की तरफ जाती है, तो रस्ते में दूसरे लोग भी शामिल हो जाते हैं और रस्ते में पढ़ते जाते हैं, फिर धमाल डालते हैं, ओ लाल मेरी पत रखियो बला। ये 500 साल पुराना जो है ये कलाम है, और इसको ये धमाल जो है क्या, अब धमाल जो है धमाल पर भी बड़ा एतराज होता है। आप असल में चक्कर क्या है कि पाकिस्तानी जितने लोग हैं ना, इनका नॉलेज बाहर के बारे में बहुत कम है। मैं तो मुल्कों में फिरा हूं, ये दुबई में, सऊदी अरब में, उम्मान में, ये इन मुल्कों में, मैं कतर में, दोहा, इनमें मैं गया हूं, ये सब लोग नाचते हैं। इवन के जब सऊदी अरब जो है, सऊदी अरब सबसे बड़ा मजहबी मुल्क है ना, तो आप देखिएगा कि जिस दिन इनका नेशनल डे होता है ना उस दिन सारे नाच रहे होते हैं, सब नाचते हैं। तो धमाली तो हुआ, वो भी अभी हाल ही में देखिए कि जो लोग शाम के अंदर मुसलमानों को कत्ल कर रहे हैं उस मौलवी के घर में नाच हो रहा है, वो भी तो धमाल ही है ना, बंदे करें या जो भी करें, तो धमाल ही की एक किस्म है। तो अगर धमाल पाकिस्तान में हो तो हराम है, सऊदी अरब के रियाज में हो तो जायज हो जाएगा? नहीं, देखिए प्लीज ऐसा मत कीजिए। तो ये धमाल जो है ये अरबियों के अंदर भी है, उधर तरीका डिफरेंट होता है, वो भी डाल दें। तो ये धमाल डाल रहे हैं, लेकिन अब ये इतराज करना कि जी ये बरेलवी है और नाउजबिल्ला गलत लफज बोलना, हाशा वकला ऐसा नहीं है। लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के मजार के ऊपर जो इंतजाम व इंसराम है वो अहले तशय्यो का है, आप वहां देख लीजिए, तमाम अलम निशानात सारे अहले तशय्यो के हैं, बरेलवियों का वहां कुछ नहीं। हां अगर आप किसी को देखें पगड़ी पहनी हुई है, लंबी दाढ़ी है, और वो किसी मदरसे का बहुत बड़ा मुफ्ती है और वो वहां कोई ऐसा गैर शरी काम कर रहा है, फिर एतराज कीजिए। अवाम की चीजें, अब आपको क्या मालूम कि वहां लाल शहबाज कलंदर पर जो गैर शरी अमल कर रहा है वो किस हिंदू ही हो, क्योंकि वहां हिंदू भी जाते हैं, सिख भी जाते हैं, लोकल बंदे भी जाते हैं, अहले तशय्यो भी जाते हैं, सुन्नी भी जाते हैं, सब जाते हैं। तो फिर आप वो जो वो काम कर रहा है वो कौन है, आपको क्या बता, आपने बताया तो नहीं कि इसका मसला क्या है। आपने कहा जी ये लाल शहबाज कलंदर के मजार पे ये हो रहा है, तो वहां सब अकसाम के आदमी जाते हैं, वहां हिंदू भी जाते हैं, सिख भी जाते हैं, लोकल लोग भी जाते हैं, जो गांवों से आते हैं वो भी जाते हैं, जाहिल हैं वो भी जाते हैं, जो पढ़े लिखे कुछ हैं वो भी जाते हैं, और हर एक अपनी रसूमात अदा कर रहा है। हिंदू अपनी रस्म अदा कर रहा है, अहले तशय्यो अपनी रस्में अदा कर रहे हैं, सुन्नी का एक फातिहा पढ़ने का तरीका है वो अपना करता है, और जो लोग जाहिल हैं, जो कुछ लोग वहां जाकर नशा भी करते हैं, वो अपना काम कर रहे हैं। तो वहां एक बंदा रस्म अदा नहीं कर रहा सब। इसलिए प्लीज खुदा के लिए लोगों को किसी फिरके के खिलाफ इस तरह मत उभारो, उनको हकीकत बतलाओ।
अब वहां इंतजाम इंसराम सब अहले तशय्यो का, आप देख लीजिए बड़े बड़े अलम लगे हुए हैं, हर जगह उन्हीं की चीजें पड़ी हुई, इंतजाम इंसराम उनके पास। तो लाल शबाज कलंदर वहां ये हिंदुओं का ये खानदान कानू को, इसके अफराद आज भी दूर दराज से आते हैं लाल शबाज कलंदर के दरबार पर, ये लोग और ये सब लोग जाते हैं। तो अगर कोई ऐसा काम हो रहा हो तो पूछो तुम्हारा मजहब क्या है, तू किसी मदरसे का मुफ्ती है, तूने 3000 किताबें लिखी हैं, अगर वो कहे हाँ तो फिर एतराज कीजिए। मसलन अगर वो बेचारा आम आदमी किसी गांव से आया कोई काम कर रहा है तो अब एतराज उस पर नहीं हो सकता। एक और रस्म होती है वहां दिया जलाने की। यह दिया जलाने की क्या रस्म है, लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह जब 7 शरीफ में पहुंचे तो वहां एक चट्ठा इमरानी, ये भी राजा खानदान से था, इसके इसने इस्लाम के बारे में सुना तो फिर ये अरब अमारात के अंदर फिरा, अरब ममालिक में जब गया वहां जाकर इसने इस्लाम और मुसलमानों को देखा, देखने के बाद इसने इस्लाम कबूल किया, फिर यह हज करने के लिए चला गया, हज करने गया वहां अल्लाह ताला ने इसको रूहानियत अता फरमाई, हज करने के बाद वापस ये 7 शरीफ में आया, जब आया तो यहां आकर इसको राजा और इसके खानदान के लोगों ने बड़ा तंग किया, इसकी बद्दुआ, इसकी आबरू पर हमला करना चाहा, इसकी बद्दुआ से खानदान तो तबाह हो गया, ये बचा। अब इसकी करामत यह थी, अल्लाह ताला जब इज्जत देना चाहता है कोई रीजन दे देता है, कोई सबब पैदा कर देता कि इसके खेमे में जो दिया जलता था वो पानी से जलता था, पानी डाल देता था वो दिया जो है वो जलता रहता था, पानी से जलता था। जब लाल शबाज कलंदर तशरीफ लाए तो आपने उसको बुलाया, जब वो खेमे में आया, बल्कि कहते हैं कि खुद ही वो आया इस्तकबाल करने, आपने भी उसका इस्तकबाल किया, उसे मिले, खेमे के अंदर बड़ी देर तक गुफ्तगू होती रही, जब वो जाने लगे तो आपने फरमाया अब अपने दिए को बुझा दो। कहा हुजूर दिया बुझा दूंगा तो अंधेरा हो जाएगा, फरमाने लगे नहीं ये पानी का दिया बुझा दो, तेल का दिया जलना चाहिए। कहा हुजूर तो तेल कहां से आएगा, फरमाने लगे तेरा दिया हमारे तेल से जलेगा। कहा हुजूर फिर पक्का वादा कीजिए कि हमेशा मेरा दिया आपके तेल से जलता रहे, तो जू माना जुमला था। आप फरमाने लगे ठीक है चलो भाई हमारे दिए से इसको तेल दे दो, तो वो आपने अपने दिए से तेल दिया, उन्होंने जाकर अपने दिए में जाकर डाला वो तेल, ऑयल डाला और पानी गिरा दिया। और आज भी ये रस्म है कि आप ही के दिए दिया लिया जाता है और उस दिए को जो है वो जलाया जाता है। अल्लाह अकबर जल्ला शानहू। तो एक बड़ा ही मशहूर कलाम है ओ लाल मेरी पत रखियो बला, ये तकरीबन हर गायक ने गाया है। मैं एक दफा इसके बारे में पढ़ रहा था, कहने लगे कोई इंडिया का हो या पाकिस्तान का हो इवन के बांग्लादेश, हर एक ने इसे जो है वो गाया जैसे, और ये 500 साल पुराना है। कहते हैं कि इसके बनाने में 3 शामिल हैं, अमीर खुसरो, बुल्ले शाह और लोकल सिंधी कल्चर, ये यानी 3 जो हैं ये इस कलाम को मुकम्मल करने में तकमील में इनका हिस्सा है, एक एक जुज जो है वो किसी ना किसी ने बनाया है। और आज जो है वो इसे सब गाते हैं पढ़ते हैं, मुझे इसके लफ्ज़ों में उन चीज़ों में गुफ्तगू नहीं करना, लेकिन यह है कि ये इतना पॉपुलर है कि हिंद सिंध पाकिस्तान सब में जो है इसे गाया जाता है। औलिया कराम हर कौम को मिलाते हैं, सबको फैज़ पहुँचाते हैं, सूरज की तरह, चाँद की तरह, हवा की तरह, पानी की तरह, फैज़ हर जगह पहुँचता है बारिश की तरह। सिंध में अमन मोहब्बत रवादारी का पयाम करने वाले इस बोरिया नशीन को 761 साल, 761 ईयर्स हो चुके हैं, 761 साल, 2013 में 761 साल हो चुके हैं, मगर आज भी नाम जिंदा है। चारों सूबों के लोग वहां आते हैं, एक वली ने चारों सूबों के लोगों को 4 दिन के लिए इकट्ठा कर दिया, उर्दू, पंजाबी, सिंधी, मकरानी, कितनी जुबानें हैं, 4 दिन के लिए चारों सूबों के लोगों को इकट्ठा कर दिया, और हमारे जालिम सियासतदान और उलमाए सू चंद लोगों को इकट्ठा ना कर सके। 1274 में 97 साल की उम्र पाकर आप दुनिया से रुखसत हुए, जिस जगह आप बैठा करते थे वहीं आपकी कब्र बना दी गई, वहीं रोजा बना दिया। सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के दौरे हुकूमत में सेहमन के हाकिम ने, मलक इख्तियारुद्दीन ने लाल शबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का मजार बनवाया। कहते हैं कि 1356 में पहली मरतबा बनाया गया था। मुगल शहनशाह जलालुद्दीन अकबर के दौर में तरखानी हुक्मरान जो थे उसके आखिरी हुक्मरान मिर्जा जानी बेग ने कलंदर के रोजा की तस्वीर करी। 1173 हिजरी में सिंध के कलहोड़ा खानदान ने खानकाह में पत्थर का फर्श लगवाया और बुलंद दरवाजा, शाहरान के दौर के अंदर दरवाजा जो है वो गिफ्ट किए गए, 2 दरवाजे, एक दरवाजा लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के दरवाजे वहां लगाया गया, उसके ऊपर सोने का काम पानी है, और एक दरवाजा दाता गंजबख्श अली जवेरी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पे लगाया गया, उसके ऊपर भी सोने का काम है, कहते उसे सोने का दरवाजा बोलते हैं लेकिन वो सोने का ऊपर पानी है। लाल शबाज कलंदर की कब्र के गिर्द जाली है, वो चांदी की जाली, उस जाली के अंदर जो है वो कब्र, वहां फूल होते हैं। मुझे अंदर जाने का इत्तफाक हुआ, मैं जब गया था कराची में तकरीर थी मस्जिद उला के अंदर, हमारे रजी नियाजी साहब है उनकी वजह से मैं काफी जगहों पर गया हूं,
ये सेहमन शरीफ में भी मरजी न्याजी साहब की वजह से गया। मेरे डायरेक्टर हैं अमेरिका के अंदर भी मस्जिद के, हज़रत अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के रोज़े पर भी उन्हीं की वजह से मैं गया। तो इनके साथ मैं गया, एक पूरी टीम हमारी गई, तो अंदर जाने का भी इतफाक़ हुआ, वहाँ से मुझे तबरुकात भी मिले, मैंने ज़ियारत भी की, मेरे लिए सआदत है। 18 शबान से लेकर 21 शबान तक मेला लगता है। 2013 में चांद के सालों के हिसाब से, चांद की तरह के हिसाब से 761वां उरस बनता है और सूरज के हिसाब से 736वां बनता है, क्योंकि दोनों में फ़र्क पड़ता रहता है हर साल। मैं तो उनके लिए फातिहा पढ़ चुका, आप भी कलंदर के लिए एक मरतबा फातिहा पढ़ दीजिए।